والثانیہ ولینا الصلاۃ الیہ ثانیہ والصلاۃ والسلام علی افضل الرسل محمد وآلہ وسلم محمد وآلہ وسلم فی حلبۃ الصلوات مجلیہ ومصلیہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم رسول النبی الکریم درود پاک پر اللهم صل على محمد المعدن الجود والكرم منبع الحلم والحكم وعلي وسلم محمد سے پیار کرتے ہیں تیرا احسان ہے مولا ہماری بخشش کا بس یہی سامان ہے مولا سبحان اللہ در شاہ مدینہ چھوڑ دے جنت کے بدلے یہ سودا ہم نہیں کرتے ہمیں نقصان ہے مولا تیرے باغی تیرے شاطم بشر اچھے نہیں لگتے تیرا سایہ نہ ہو جن پر وہ سر اچھے نہیں لگتے تیرے اصحاب سے مجھ کو محبت کیوں نہ ہو آقا کسے اونچے گھنے ٹھنڈے شجر اچھے نہیں لگتے سبحان اللہ میرے واجب الاحترام دوستو بزرگوں آج کا یہ سالانہ پروگرام ہے جو کہ صحیح بخاری شریف کے اختتام کے حوالہ سے منعقد ہے محترم جناب غلام یاسین صاحب محترم جناب پیر عبد الوحید صاحب محترم جناب عبد الرحمان بکروی صاحب اور آج کی اس پروگرام کے میزبان مفتی احمد سعید صاحب جن کی پرخلوص دعوت پر یہاں حاضری کا شرف حاصل ہوا بخاری شریف کی تقریب ایک انتہائی بابرکت تقریب ہوتی ہے کہ جس تقریب کا مطلب محض یہ نہیں ہے کہ طلباء جنہوں نے سند حدیث کو حاصل کیا اور سارا سال اور آٹھ سال پچھلے علم دین کی طلب میں وقت گزارا ان کو دستار فضیلت سے نوازا جائے بلکہ ایک بہت خوبصورت طریقہ جو علماء نے متعارف فرمایا کہ عوام کے وہ افراد جو اگرچہ سارا سال اپنی کاروباری مصروفیات کی وجہ سے علم حدیث کو سماعت نہیں کر پاتے سن نہیں پاتے یا اس کی محفل میں شریک نہیں ہو سکتے اس کی اس اختتامی تقریب میں شریک ہو کر ان کے لیے جو ایک خیر و برکت ہے وہ اس کے حصول کا ذریعہ کیونکہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ بخاری شریف کا درس جب مکمل ہوتا ہے یعنی وہ اختتام پہنچتی ہے اور آخری حدیث کو پڑھا جاتا ہے اور جنہوں نے سارا سال وہ حدیث پڑھی ہوتی ہے جب وہ اسے اختتام کرتے ہیں تو وہ جو دعا کرتے ہیں رب کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے تو یقیناً آپ کا اس محفل میں شریک ہونا محض اس کو یہ مت سمجھیے کہ آپ کسی مجبوری کی بنا پر آئے بیٹھے ہیں اور مجبوری سمجھتے ہوئے اس سعادت سے محروم نہ ہو جائیے تو اسے سعادت سمجھتے ہوئے آپ اس محفل میں یقیناً شریک ہیں اللہ رب العزت سے دعا ہو
कि वो मुझे हक और सच कहने की तौफीक अता फरमाए और हक और सच कहने के बाद मुझे और आपको उस पर अमल पैरा होने की भी तौफीक अता फरमाए। इस्माइल बिन इब्राहिम ने जो बुखारा के बहुत दौलतमंद और रईस शख्स थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत की करम नवाजी से उनके यहां एक बच्चे की विलादत हुई और उस बच्चे को मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी के नाम से जाना जाता है, जिसे आप उफ़याम ने नाम लिए बगैर इमाम बुखारी का। चूंकि हमारा गुफ्तगू का एक खास तर्ज है और आपको पता है, और जितनी भी तारीखें मैं ये समझता हूँ कि दीन इस्लाम की अकानियत के ऐलान के लिए, उसके फैलाव के लिए काम कर रही है, यकीनन राय हक पर हैं और उसी में हमारा भी एक इस सिलसिले में एक काम है जिससे आप यकीनन वाकिफ हैं। तो अपने मौजू की तरफ आने के लिए आज मैं चाहता हूं कि इमाम बुखारी की इस बुखारी शरीफ का कुछ सहारा लिया जाए। तो आपकी तवज्जो है, इस जुमान से गुफ्तगू करें। असल दर्श तो यकीनन पीरे तरीकत राहबर शरीयत शेखुल हदीस हजरत किबला मुफ्ती हसन साहब रहमत बरकातहू का बुखारी के हवाले से होगा। मुख्तसरन चंद बातें अर्ज करना चाहता हूं कि मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी बुखारा शहर में पैदा हुए और बचपन में ही वालिद इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन मालो असबाब छोड़ा और उस मालो असबाब की बदौलत हजरत पर अगरचे तंगी नहीं आई, लेकिन बाजार से खुद अपनी जिंदगी को इंतहाई जोद और तकवा के साथ गुजारा और इस हद तक जोद और तकवा में गुजारा कि एक दफा बीमार हुए तो अतिबा ने वो कैरूरा देखा, उस जमाने में जो पेशाब पखाना के लिए इस्तेमाल किया जाता था, तो उन्होंने कहा कि जिस शख्स का ये कैरूरा है उसने एक मुद्दत से सालन नहीं खाया। और जब पता किया तो इमाम बुखारी ने फरमाया कि 40 साल गुजर गए मैंने सालन नहीं खाया। तो अतीबा ने बतौर इलाज सालन तजवीज किया कि रोटी फकत रोटी मत खाइए, उसके साथ कोई और चीज भी मिलाएगा। तो उलमा और मशाइख के मजबूर करने पर इमाम बुखारी साथ शक्कर ले लिया करते थे, फिर भी आपने कोशिश ये की कि कोई ऐसी चीज जिसे पकाया जाए आग पर उसे खाया जाए, उससे आपने फिर भी इस्तेनाब किया। इमाम बुखारी ने 16 साल मुसलसल रोजा रखा और रोजे में इतना इख्फा, यानी उसको इतना छुपाया कि हत्ता के आले खाना को भी मालूम नहीं चलता था, पता नहीं चलता था कि आज हजरत रोजा से या नहीं। और घर से खाना आया तो लेकर रख लेते और किसी मस्कीन को खिला दिया करते और बतलाते ना कि मैं आज रोजा से। एक मुद्दत हजरत ने इबादत और क्रिया उजारी में गुजारी, हत्ता कि इमाम बुखारी कहते हैं कि अगर रोजे माशर मुझसे मेरा रब ये पूछ ले कि बुखारी तूने कभी गीबत की, तो कहते हैं मैं उस रब की कसम उठा के कह सकता हूं कि जब से होश संभाला है किसी की गीबत नहीं। और इमाम बुखारी जब इस किताब मुबारक को लिखते हैं जो कुरान मुकद्दस के बाद सबसे सही तरीन किताब समझी जाती है और उसके सही समझने की भी वजूहात है, मुबादा इस बात को यह ना समझा जाए कि उलमा कोई गुलूफ करते हैं और गुलूफ करते हुए यह कह देते हैं कि बुखारी ने जो कुछ लिख दिया वो दुरुस्त हो गया, उसकी वजह महज ये नहीं है। महज बुखारी का जोद तकवा और इबादत गुजारी नहीं है, बल्कि इसको तमाम तर उसूलों पर परखने के बाद उलमा ने यह बात की कि हदीस के जितने उसूल हैं, हदीस सही कैसे होती है,
उसके तमाम तर उसूलों पर परखने के बाद इस किताब को सही तरीन किताब का दर्जा दिया। इमाम बुखारी ने मास बुखारी शरीफ नहीं लिखी, तफसीर की किताब तफसीर अल कबीर लिखी, तारीख की किताब अल कबीर और असगीर लिखी। इमाम बुखारी ने मुफरदात की किताब लिखी अदबुल मुफरद के नाम से, और दीगर कुछ किताबें भी इमाम बुखारी ने लिखी। इमाम बुखारी के असातिज़ा में इमाम अहमद बिन हम्बल का नाम भी आता है, अब्दुर्रहमान दारमी का नाम भी आता है, और शागिर्दों में हदीस का आइमा मुस्लिम बिन हज्जाज और अबू ईसा मोहम्मद तिरमिजी का नाम भी आता है। ये जिन्होंने इनसे इल्म हासिल किया और बाजों से इमाम बुखारी ने हासिल किया। मसलक के एतबार से इमाम बुखारी मुज्तहिद है, और उनका इतिहाद उनकी इस किताब में हर लम्हा बलम्हा बयान हो रहा कि इमाम बुखारी जिस में अपनी हदीस का या एक बाब का जिक्र करते हैं तो उस बाब से पहले मुकदमातुल बाब के उन्वान से वो एक जुमला तारीर फरमाते हैं, और मुकदमातुल बाब उनका मसलक होता है, वो मुकदमातुल बाब उनका फिकी आप कह रहे इज्तिहाद होता है, और फिकी तौर पर मुज्तहिद होने के शर्त ये है कि इंसान या तो 1,00,000 अहादीस का हाफिज हो या वो 3,000 अहादीस ऐसी जानता हो जिस हदीस की सनद उसे कमा आपको याद हो, उसे पता हो कि ये सिलसिला चलते हुए कहां तक जाता है। असहाब रसूल के जमाने से हदीस की भी तदवीर हुई है, उसे भी संवारा गया, जमा किया गया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में भी हदीस को बराबर न सिर्फ जमा किया जाता था बल्कि उसकी तस्दीक भी की जाती थी, और किसी हदीस के मुतालिक अगर कोई बात महसूस हो जाती, कोई शुबा पैदा होता तो फौरन उस पर दलायल और गवाह पेश किए जाते, और अगर गवाह और दलायल मौजूद होते तो उसे सही तरीन हदीस का दर्जा दिया जाता। यानी शुरू जमाने से लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक जो आपका कौल फेल और तकरीर है उसको जमा करने के लिए तमाम हक्कू कोशिश की गई है। इमाम बुखारी ने 7,00,000 अहादीस में से 3,050 अहादीस को बुखारी शरीफ में जमा किया, और इमाम बुखारी से एक दफा मोहम्मद बिन मुस्लिम से या इस्लाम देकंदी रहमतुल्लाह अलैह की महफिल में एक शख्स आता है और वो उससे कहते हैं कि मैं अगर तुम थोड़ी देर कबल आते तो मैं तुम्हें एक शख्स से मिलाता जिसको 70,000 अहादीस ज़बानी याद है। तो वो आगे जवाबन खामोश होता है, अगले दिन फिर आता है और फिर आकर इमाम बुखारी से मिलता है और मिलकर पूछता है कि आपको 70,000 अहादीस याद है। तो इमाम बुखारी जवाबन कहते हैं कि मुझे 70,000 से कुछ शायद याद है, और 7 सिर्फ हदीस याद नहीं बल्कि ये भी याद है कि किस सहाबी से मरवी है, उस सहाबी का नाम क्या था, उस सहाबी की बल्दियत क्या थी, उस सहाबी का वतन कौन सा था, उसकी वफात का इलाका और वफात की तारीख क्या थी। गर्ज इमाम बुखारी हदीस मुबारका के मजमूए माज लफाजी करके तारीफ नहीं किए, माज ये नहीं हुआ कि इमाम बुखारी सुनते गए हों और लिखते चले गए हों, नहीं, इमाम बुखारी पूरी इस पर मेहनत की है, पूरी कोशिश की है, पूरी जिद्दोजहद की है, और जब हदीस को हासिल किए तो उसके सिका होने पर तमाम तर दलाइल को इकट्ठा किया है, उसकी सनद को पैगंबर अलैहिस्सलाम के सहाबी से मुत्तसिल किया है, और मुत्तसिल करते हुए भी इस बात की रियायत रखी है कि कतन ऐसा ना हो कि कोई शख्स ऐसा उसमें दाखिल हो जाए जो मुदल्लिस हो, कोई शख्स ऐसा उसमें दाखिल हो जाए जो ज़ईफ रिवायात नकल करता हो, कोई शख्स ऐसा उसमें दाखिल हो जाए जो उलूए नसब के लिए यानी उलूए निस्बत को बयान करते हुए और अपनी सनद को आली बयान करने के लिए अपने शेख का या शेख के शेख का नाम छुपा लेता हो। गर्ज इमाम बुखारी ने तमाम तर कोशिश और जिद्दोजहद के साथ
حدیث مبارکہ کو اکٹھا کیے اور امام بخاری کے حافظے کا عالم یہ تھا کہ ایک مرتبہ مختلف محدثین نے ان کا امتحان لینے کے لیے 100 روایات کو بیان کیا اور روایت بیان کرتے ہوئے ان کی سندیں تبدیل کر دی، ایک کی سند دوسرے سے، دوسری کی سند تیسرے سے ملا چھوڑی، اور اس طرح کر کے امام بخاری کے سامنے احادیث پڑھی گئی. امام بخاری احادیث سنتے چلے گئے اور ہر ایک کے جواب میں یہ کہتے گئے کہ میں نہیں جانتا، مجھے اس کی خبر نہیں ہے، مجھے اس کی خبر نہیں ہے. جب 100 حدیث مکمل ہوئی، علماء نے سوچا کیسا امام حدیث ہے، کیسا حافظ حدیث ہے کہ جس کو یہ بھی خبر نہیں، ہم حدیث پڑھتے اور وہ جواباً کہتے مجھے اس کی خبر نہیں ہے، میں نے ایسا نہیں سنا. جواباً امام بخاری وہ 100 کی 100 حدیث جن اسناد کے ساتھ اور غلط اسناد کے ساتھ انہوں نے سنائی تھی، اسی لمحے میں انہی غلط اسناد کے ساتھ انہیں دوبارہ سنا کر ساتھ ہی ساتھ اس کی صحیح سند بھی بیان کرتے چلے جاتے ہیں اور بتلاتے ہیں کہ جو حدیث تم نے بیان کی اس کی سند تم نے یہ ذکر کی ہے، در حقیقت اس کی یہ سند نہیں، یہ سند غلط ہے، اس کی اصل سند یہ ہے. حافظے کا عالم ان کا یہ تھا، ان کی روحانی کیفیات کا عالم یہ ہے کہ وہ رات کو رمضان کی رات میں ہر رات میں کتاب اللہ کی تلاوت کرتے کرتے 3 دن کے اندر تراویح کی شکل میں قرآن ختم کرتے ہیں، 3 دن کے اندر صبح روزہ رکھ کے عصر کی نماز تک افطار کے وقت تک قرآن ختم کرتے ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت کو مکمل کر کے پھر بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ لمحات وہ ہیں جن لمحات میں رب سے مانگا جاتے ہیں اور رب کی بارگاہ اسے قبول کرتے ہیں. امام بخاری نے کبھی حدیث لکھی؟ حدیث لکھنے سے قبل امام بخاری نے غسل کیا ہے، صرف وضو نہیں کیا، یا ایک ہی وضو سے 2-2 حدیث نہیں لکھی، ہر حدیث کو لکھنے سے قبل، یعنی 3000 حدیث، 3050 حدیث کا یہ مجموعہ، اگرچہ یہ مجموعہ 9000 اور کچھ حدیث کا ہے، تکرار کی وجہ سے کہ کچھ حدیث کو تکرار میں ذکر کیا گیا اسی لیے یہ بتلایا جاتا ہے کہ اس میں حدیث دراصل 3050 ہے. یعنی ہر حدیث کو لکھنے سے قبل امام بخاری غسل کرتا ہے، امام بخاری غسل کرتا ہے. ایسے ہی نہیں یہ کتاب مستجاب دعوات بن گئی کہ آپ پڑھیں اور رب آپ کی دعا سن لیتا ہے، قبول کر لیتا ہے. امام بخاری، خطیب بغدادی لکھتے ہیں کہ بچپن میں امام بخاری کی بینائی چلی گئی، والدہ ماں ایک زائدہ خاتون تھی، والدہ ان کا، انہوں نے رب سے دعا مانگی، گریہ ازاری کی اور حضرت ابراہیم خلیل اللہ خواب میں ملے اور خواب میں مل کر بشارت دیتے ہیں کہ آپ کی دعا کی بدولت رب نے آپ کے بچے کی بینائی لٹا، اور پھر رب نے کتنا بڑا کام دیا، کتنا عظیم کام دیا. حدیث کے بڑے آئمہ میں، صحابہ میں سے ایک نام حضرت ابو ہریرہ کا، انہیں ایک دفعہ مروان بن الحکم بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ حدیث سنائی، اور پردے کی اوٹ میں ایک کاتب بٹھاتا ہے، اسے کہتا ہے جو جو حدیث ابو ہریرہ سنائے لکھتے چلے جائیں. وہ لکھتا چلا گیا، سال گزرنے کے بعد دوبارہ حضرت ابو ہریرہ کو بلایا اور بلا کر کہا کہ ایک سال قبل آپ نے جو حدیث مجھے سنائی تھی ذرا دوبارہ سنائی. حضرت ابو ہریرہ نے دوبارہ سنائی اور کاتب جس نے لکھا تھا وہ دیکھتا رہا کہ آیا ان میں کوئی رد و بدل ہوتا ہے، تو ایک سال قبل جو حدیث سنائی تھی بے عین ہی انہی الفاظ اور انہی حروف کے ساتھ ابو ہریرہ سال کے بعد بھی حدیث سناتے ہیں، سال کے بعد بھی حدیث سناتے ہیں. تو یہ ہے وہ مقام جو صحابہ کرام محمد رسول اللہ اس محنت کو جمع کر میرے اور آپ تک پہنچائے. اسی کتاب بخاری شریف کا آغاز اس کے خطبہ کے بعد پہلی حدیث کے ساتھ، بغیر باب باندھے، بغیر مقدمہ لکھے،
बगैर किसी और बात को तस्करा करते हुए इमाम बुखारी एक हदीस नकल करते हैं और उस हदीस को नकल करते हुए इमाम बुखारी की तर्ज़ गायत ये नजरिया और मकसद ये कि यह हदीस इसलिए लिखी जा रही है कि लिखने वाला और इसको पढ़ने वाला हर एक फर्द इस नियत के साथ इसे पढ़े कि यह हदीस का इल्म माज़रदाए इलाही, यह हदीस का इल्म रसूलुल्लाह के फरामीन को याद करके उम्मत की भलाई और खैरखाई का काम करने के लिए, जाती मकासिद के लिए नहीं, जाती गर्ज़ गायत के लिए नहीं, जाती मफादात के लिए नहीं, बल्कि इमाम बुखारी उसके आगाज में बगैर कोई उनवान दिए, बगैर मुकदमा लिखे, बगैर बाप बांधे, बगैर कोई ऐसा तस्करा किए, यानी बाप के आगाज से कबल ही इमाम बुखारी चाहते ही हैं कि पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले की नियत खालिसतन अल्लाह की रजा के लिए हो जाए। और उसके लिए जिस हदीस का, जिस हदीस को उसका जरिया बनाते और जिस हदीस को पहले लिखते, उस हदीस को आदीस में सबसे सही तरीन रिवायत माना जाते हैं कि अगर इस कुर्रा अर्ज़ पर कोई हदीस इस कायनात में सबसे सही तरीन हदीस है तो वो हदीस ये हदीस है जिससे इमाम बुखारी इब्तदा करते हैं। इमाम आजम अबू हनीफा इस रिवायत को बयान करते हुए कहते हैं कि दुनिया की सही तरीन रिवायात में सबसे सही तरीन रिवायात, सबसे सही तरीन रिवायत को इन्नमल आमालु बिन्नियात कहा जाता है, यानी आमाल का दारो मदार नियतों पर है। इमाम बुखारी इस हदीस को लिखते हुए पहली हदीस बनाए, बगैर बाप बांधे बनाए, बगैर मुकदमा लिखे बनाए और नियत ये रखे कि पढ़ने वाला खालिस नियत के साथ रब की रजा के लिए दीने मतीन को हासिल करे, हदीस का इल्म ले, पढ़ाने वाला बगैर किसी दुनियावी मकासिद के इसे पढ़ाए, इसकी तालीम करे। इमाम आजम जैसा फकीह लिखते हुए ये कहे कि सबसे सही तरीन रिवायत इन्नमल आमालु बिन्नियात है, इमाम बुखारी लिखते हुए ये बयान करे और ये बयान करने के लिए सही तरीन रिवायात की उसे पहली हदीस बनाए, बगैर मुकदमे और बात के बनाए और ये लिखे कि इन्नमल आमालु बिन्नियात के साथ आपने नियत को खालिस करने, नियत को दुरुस्त करने, नियत को राय रास्त पर लाने, रब की रजा के लिए इस दीने मतीन को हासिल करने, रब की रजा के लिए इस हदीस के इल्म को हासिल करने, यानी इमाम बुखारी भी उसे सही तरीन हदीस करार देते, इमाम आजम भी उसे सही तरीन हदीस करार देते, हत्ता के पूरी उम्मत मुस्लिमा, पूरी उम्मत में पाए जाने वाले तमाम अफराद में से बेशतर अफराद अक्सरियत के साथ तबातुर के साथ तबातुर उसे कहा जाते जिसके रिवायत करने वाले हर जमाने में तीन या उससे जायद हों, लेकिन जहां पर इस रिवायत को बयान करने वाले मास तीन अफराद नहीं बल्कि आप अगर उम्मत का इस बारे में नजरिया देखते हैं या उसकी हदीस के तबातुर का सिलसिला देखते हैं तो आप देखेंगे इस रिवायत को मास तीन अफराद नहीं, मास पांच अफराद नहीं बल्कि उम्मत के बेशतर तरीन अफराद ने इस रिवायत को नकल किया होगा, याद रखा होगा, बयान किया होगा। तो सोचने की बात तो है ना, यह हदीस इतनी मुस्तनद है, इतनी आला है, इतनी बुलंद है, इसकी सनद इतनी बेहतरीन है, इसकी सनद इतनी मुत्तसिल है और पैगंबर से इतनी मुत्तसिल है, पैगंबर से इतनी जुड़ी हुई है कि इस हदीस पर पूरी उम्मत मुस्लिमा मुत्तफिक हो चुकी है। पूरी उम्मत इस पर बोलिए ना, पूरी उम्मत इस पर आपने सुनी हुई है ये हदीस? हां जी सुनी हुई है। बोले ना सुनी हुई है। मैं सिर्फ उलमा से नहीं पूछ रहा, जो हमारे आम दोस्त अहबाब यहाँ आए बैठे हैं जो सारा साल बजायर दीन का इल्म हासिल नहीं कर सकते, मैं उनसे भी पूछ रहा हूँ, आपने ये हदीस सुनी हुई? सुनी हुई है। हाथ खड़ा करके बताएं जिस चीज ने सुनी हुई। सुनी हुई है। हाथ खड़ा करके ऊंचा ऊंचा, कोई हर्ज नहीं। अगर यूं नहीं सुनी होगी तो यूं तो सुनी होगी ना कि अमलों का दारो मदार नीतां ते हुंदा है, तो यूं तो सुना हुआ है ना, बोले ना, ये अल्फाज ना सुने हो इन्नमल आमालु बिन्नियात, पर ये तो सुना है ना कि अमलों का दारो मदार बोलो नियत है, ऐसे है ये नहीं है। बल्कि जिस वक्त कोई मौलवी साहब मस्जिद में आपको कोई बात कर दे तो आप आगे से क्या कहते हो? तो मौलवी साहब तो मेरी नियत दिखी है, तो आप दो या नहीं आप दे? अपने दिफा के लिए जिस हदीस को आप इस्तेमाल करें,
तवज्जो है मेरी बात की तरफ। अपने दिफा के लिए जिस हदीस को आप इस्तेमाल करते हैं वो है इन्ना मला मालू बिन्निया, और उस रिवायत को इमाम बुखारी बुखारी शरीफ की पहली हदीस बना रहे। तवज्जो है क्यों जी, बात अगली करूं या बस कर दूं? बोले तवज्जो है आप। ये सारी तमीज मैंने इसीलिए बांधी है क्योंकि मैं ये गल कर लिया। सुभान अल्लाह, तवज्जो है आपकी। मैंने आपसे कहा कि मैं आज चाहता ही हूँ कि अपने मौकफ के लिए इमाम बुखारी का थोड़ा सा सहारा ले। सुभान अल्लाह, तवज्जो है आपकी जी। इन्ना मला मालू बिन्निया, अब आप में इस हदीस को जानने वाले इतने हैं तो सहाबा में इस हदीस को जानने वाले कितने? सुभान अल्लाह जी, कितने? सब दस पंद्रह जी, सब सहाबा जी। पक्की बात, नाराज तो नहीं होंगे? बात कर लू, नाराज तो नहीं होंगे ना? क्यों जी, मेरा सवाल आपसे है जो सामने मेरे बैठे हैं, वालों से नहीं। कितने होंगे? सब सहाबा, सब सहाबा नहीं है। रावी जिसने इस रिवायत को नकल किया सारे नहीं, सब ने ये नकल नहीं की, सब ने नकल नहीं किया। 1000 होंगे सब नहीं जी, 1000 में भी नकल है, 500 भी नहीं, 100 नहीं, 10 अशरा मुबशरा से ले लें, अशरा मुबशरा ने तो बयान की, उन्होंने भी इस हदीस पर आ गया जिसे बुखारी अपनी पहली हदीस बनाए। बुखारी का आगाज जिस रिवायत से करें और इमाम आजम जिस हदीस को सबसे सही तरीन हदीस करार दें, और पूरी उम्मत का इस पर इजमा है कि इस कायनात में अगर कोई सही तरीन रिवायत है तो वो इन्ना मला मालू बिन्निया है। दूसरी रिवायत जिसने रसूलुल्लाह पर जानबूझकर झूठ बोला, मन का जवाब है मुतअम्मिदन, जिसने जानबूझकर रसूलुल्लाह पर झूठ बांधा। रसूलुल्लाह कहते हैं कि वो फलयतबव मकदम मिनना, उसने अपना ठिकाना जहन्नम बना लिया है, यानी वो रिवायत भी सही तरीन, लेकिन इस रिवायत को सबसे सही तरीन रिवायत का दर्जा हासिल है। 144,000 कमो बेश मुकद्दस नफूस में से 10-20 हज़ार नहीं, बल्कि इस रिवायत को नकल करने वाला एक फर्द है। कितने फर्द हैं? एक फर्द। कितने फर्द हैं? एक फर्द। बोले ना कितने? एक फर्द। एक। कितने फर्द हैं? एक फर्द। और एक फर्द हो बयान करे, पूरी उम्मत उस पर इजमा कर ले, पूरी उम्मत उस पर इकट्ठा हो जाए, ये सहाबी के अलावा रब ने किसी को मकाम नहीं, सहाबी के अलावा किसी को रब ने मकाम नहीं दिया। और सरकार का फरमान है ना, असहाबी का नुजूम सब यही है, मुक्ता देख तो मैं देखो मेरे सहाबा सितारों की मानी दे, जिसकी भी इक्तदा करोगे कामयाबी तुम्हारे मुकद्दर में लिखी जाएगी। एक सहाबी और पूरी उम्मत को इकट्ठा करने के लिए, पूरी उम्मत को इकट्ठा करने के लिए। इस रिवायत का इन्नमल आमाल बिन्नियात का एक रावी सहाबा में से, हत्ता के जिस लम्हे उस रावी ने इस रिवायत को नकल किया तो रिवायत नकल करते हुए सहाबा की आवाज ये थी कि हमने इससे कबल ये हदीस नहीं सुनी। जब वो रावी नकल करता है तो सहाबा क्या कहते हैं, हमने इससे पहले ये नहीं सुना। कुछ की आवाजें ये निकलती हैं कि हमने इससे कबल ये नहीं सुना, और उस हदीस पर पूरी उम्मत इकट्ठी होती है। एक सहाबी बयान करे, इमाम बुखारी से लेकर इमाम आजम अबू हनीफा तक उम्मत कारिक मुज्तहिद, उम्मत कारिक फकीह, उम्मत कारिक वली, उम्मत कारिक मुहद्दिस, उम्मत कारिक बेहतरीन शख्स उस बात पर मुत्तफिक हो जाए, ये कमाल सिर्फ रब सहाबी को अता करता है। सुभान अल्लाह, ये कमाल रब बोलिए ना। और वो सहाबी कौन है जिसकी बदौलत सब इस पर इकट्ठे हो गए, कौन है जी? ऊंचा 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 बोल, ऊंचा बोल। तेज वाले नहीं बोलेंगे भाई, कौन है? ऊंचा ऊंचा भाई, मैंने तो खुशी होती है जब अबू बकर का नारा भी।
है जी, कौन है? अबू बकर। ऊंचा ऊंचा कौन है? अबू बकर। नहीं है अबू बकर, अबू हुरैरा बकर नहीं है। तो वो है जो पैमंद लगा हुआ लिबास पहन कर जाए तो बैतुल मुकद्दस की चाबियां उसके कदमों में रखी जाती हैं। वो है जो दुर्रा मारे तो जमीन कांपना छोड़ देती है। वो है जो खत लिखे तो नीर अपनी रवानी पे जारी होते। वो है जो चादर भेजे तो मदीना के घर से निकलने वाली आग वापस दाखिल हुई है। वो शख्सियत वो है इतना अजीम है कि अगर सूरज की दमादत उसकी पीठ पर पड़े और वह मुड़कर सूरज को देखे तो सूरज बादलों की ओट में छुप जाया करते है। वो है जो 22 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान है लेकिन उसके अल्फाज ये कि अगर फुरात के पुल पर चलती हुई किसी बकरी का पांव उस पुल में फंस जाते है तो उसका जवाब भी उमर बिन खत्ताब से किया जाएगा। वो है जो गुलाम को सामान उठाने नहीं देता बल्कि अपनी पीठ पर सामान लाद कर लेकर जाते और अल्फाज की अदा करते उखरा। कोई नहीं है जो आखरत का सामान उठाएगा, आखरत का सामान आपने खुद उठाना है। वो है जो दुआए पैगंबर है, जानशीन रसूल है, कातिलुल मुशरिकीन है, जानशीन पैगंबर है, खलीफतुर रसूल है, अमीरुल मोमिनीन है, सानी खलीफा है, उम्मत का राहबर है, अजीम बदले खुदियत है, जिसे पैगंबर ने अपनी दुआ में मांगे तो इस्लाम की अस्मत है। वो है जो कहते हैं पढ़ेंगे आज काबा में रोके जिसमें ताकत हो उड़ा दूंगा मसर उसका कुफर का जो नवाब आए। एक फर्द, बोलिए ना, एक फर्द है जिस पर सारी उम्मत मुत्तफिक है। एक फर्द है ना, और इमाम बुखारी रिवायत लेते हुए ये भी ख्याल रखे कि अगरचे रावी जितना मुस्तनद क्यों ना हो, जितना मुस्तनद क्यों ना हो, सिर्फ अपने शेख का यानी सिर्फ अपने उस्ताद का नाम छुपा कर बयान कर, सिर्फ अपने उस्ताद का नाम छुपाकर बयान करे तो उसकी रिवायत भी ना ले और वो रिवायत बयान करे और उम्मत पूरी इकट्ठी हो, उसको उम्मत पूरी इकट्ठी हो तो उस शख्स का कितना बड़ा मकाम, बोलिए ना, उसका कितना बड़ा मकाम, मकाम है या नहीं है, है ना है। साथ ही साथ एक तस्करा करता जाऊंगा आज के दिन की मुनासिबत के साथ। एक तख्ती सोशल मीडिया की वेबसाइट्स पर चल रही एक तख्ती, कहां चल रही है सोशल मीडिया, सोशल मीडिया, उस तख्ती पर एक नाम लिखा, नीचे तारीख वफात लिखी, दरमियान में नाम लिखा हुआ, ऊपर एक लकब लिखा हुआ, ऊपर लकब लिखा हुआ है, दरमियान में नाम है, नीचे तारीख वफात, और उस तख्ती पर कुछ नहीं है, और उस तख्ती पर आज आप यही इश्तिहार उठा लें जो इस जलसे के सिलसिले में हमारा छपा हुआ होगा तो बेशुमार अल्ताबात उस पर लिखे हुए होंगे, लिखे हुए हैं ना, क्या क्या लिख दिया होगा, ऐसे ही है, लेकिन उस शख्स के साथ सिर्फ एक लकब था और सारे अल्ताब के लिए काफी था, एक लकब लगा और सारे अल्ताब के लिए काफी हो गया। लकब क्या लगा होगा जो सारे अलकाब को काफी हुआ, लकब लगा हुआ है शैखुल हिंद, लकब क्या लगा हुआ है शैखुल हिंद, अलामा महमूदुल हसन देवबंदी, सुभान अल्लाह, देवबंदी याद रखिएगा, देवबंदी मसलक और फिरका नहीं है, देवबंदी मसलक और फिरका नहीं है, नहीं है, देवबंदी महज एक इल्मी निस्बत है, महज एक इल्मी निस्बत है, ये फिरका नहीं है, हमारा सुन्नत वल जमात, हम किसी फिरके में बटे हुए नहीं, हम किसी फिरके में बटे हुए नहीं, एक इल्मी निस्बत की वजह से हम हमारे लोग अपने साथ देवबंदी लगा लेते, एक इल्मी निस्बत दारुल देवबंद, वरना तो देवबंद में रहने वाला शख्स भी तो देवबंदी है ना, अगरचे हिंदू भी हो, अगरचे हिंदू भी हो, हजरत महमूद हसन देवबंदी की पैदाइश बांस बरेली की है, मौलाना जुल्फिकार अली के बेटे, पैदाइश कहां की है, बरेली की,
कहाँ के? बरेली के। तो बरेलवी भी हुए, बोले ना मेरा वतन जंग है तो मैं जंग भी कहलाता हूँ ना, बोले ना अगरचे वालिद की निस्बत भी है लेकिन जंग की वजह से जंग भी कहलाते हैं। और याद रखिएगा ऐसी निस्बत का इस्तेमाल जो आप में पाई ना जाती है गुनाह अजीम, जो आप में पाई ना जाती हो गुनाह अजीम है। क्या आप खुद अपने नाम के साथ सिद्दीकी लिखवा लें, उस्मानी लिखवाएं, फारूकी लिखवाएं, अलवी लिखवाएं और आप में वो खसूसियत पाई ना जाती तो ये लिखना गुनाह अजीम है, यानी आप झूठ हो, आप द्रोह कोई से काम ले। बात समझ में आ रही है? बोले ना शेख महमूद हसन देवबंदी एक अजीम नाम, और यकीनन आप शायद उनकी तारीख से वाकिफ ना हो। आज भी अंग्रेज के उस निजाम में जहां उसने तारीख को इकट्ठा किया वहां उस जगह पर सिल्क लेटर कॉन्स्पिरेसी के नाम से एक केस आज भी रजिस्टर है जिसके मुजरिम के नाम पर महमूद हसन का नाम आता है। वो महमूद हसन जो तन्हा उस वक्त में मुल्ला महमूद से पढ़ने वाला तालिबे इल्म जिसने इस खित्ता में तारीख आजादी की बुनियाद रखते हैं, जो तारीख रेशमी रुमाल की बुनियाद रखते हैं, जो तारीख के तर्क मवालात की बुनियाद रखते हैं, और ऐसी बुनियाद रखी उसने कि अफगानिस्तान के अंदर इस्लामी निजाम को कायम करके एक फौज का निजाम कायम करता है और साथ ही साथ खिलाफत उस्मानिया से राबता करके ऐसा मौसम निजाम बनाना चाहते हैं जिसके जरिए इस्लामी फौज बर्रे सगीर पाक को हिंद पर हमलावर होती और आजादी हासिल करती, और उसके जवाब में शेखुल हिंद को गिरफ्तार किया जाता है, माल्टा की असीरी को काटते जिसका शाखिर हजरत हुसैन अहमद मदनी जो उसके हमरा माल्टा की जेल में मौजूद है और वो उस बदले हुर्रियत की खिदमत करते हुए ये कहते हैं कि जब सुबह वो तहज्जुद की नमाज के लिए उठते तो बर्फीला पानी ठंडे पानी से वुजू मुश्किल होता, सारी रात हुसैन अहमद मदनी शागिर्द अपने पेट पर वो पानी रख कर सारी रात सोते ताकि पानी पेट की हरारत से गर्म हो जाए और सुबह शेख वुजू करें तो उन्हें तकलीफ महसूस ना हो। हुसैन अहमद मदनी से किसी ने पूछा तुम 24 घंटों में 2 मिनट भी सो जाओ तुम्हारी नींद पूरी हो जाती है, तुमने ये मकाम कैसे हासिल किया? तो हुसैन अहमद मदनी कहते मैंने जो उस लम्हे में अपने शेख की ये मुख्तसर खिदमत की थी उसकी बदौलत रब ने मुझ पर ये इनाम किए। महमूद हसन देवबंदी जैसा शख्स कई मरतबा गंगो आए और गंगो आते हुए इस नीयत से आए कि अपने शेख रशीद अहमद गंगोई से कहूंगा कि वो मुझे सनद हदीस की सनद अता कर दे। फिर कहते हैं कि आकर कह नहीं पाया, सोचता था कि महमूद तुझे आता जाता तो कुछ है नहीं, कैसे हो सकते है तू सनद हदीस रे और तेरा शेख तुझसे आगे ये कह दे कि असल तुझे आता क्या है कि तुझे सनद हदीस दी जाए। इतना इंतजारी में डूबा हुआ शख्स जिस शख्स ने आजादी की बुनियाद रखी है, जिस शख्स ने हुर्रियत का मकाम अता किए, जिस शख्स ने जबंदी सोच को एक फिक्र दी है, जिसने तारीखों का आगाज करते हुए वो गैरत और हमीयत मुझ में और आप में पैदा किए कि आज भी महमूद हसन जबंदी की तारीख पढ़ते हुए बाल खड़े होते हैं, जिसम में झुलझुली आती है उसकी कैफियत को पढ़ते हुए महसूस होते हैं कि मेरे और आपके अकाबिर ने कितनी मेहनत की थी, कितनी मुशक्कत की थी और किस मुशक्कत के साथ जुर्रत के मुजाहिरा करते हुए हर बातिल को ललकारे, हर कुफ्र को नंगा किए, उसके सामने शीशा फिलाई हुई दीवार बने। यकीनन वो अजीम शख्सियत खिराजे तासीम के मुस्तहिक है कि आज का ये नुमाइंदा इज्तिमा और आज का ये खत्मे बुखारी का इज्तिमा के इमाम बुखारी वो फर्द जो निशाफुर से अपनी हकमे आमी की वजह से जिला वतन कर दिया जाए, वो इमाम बुखारी जो हाके में बुखारा के बच्चों को ना पढ़ाए तो उसे बुखारा से पित्ती होने का ताना देकर निकाल दिया जाए, वो इमाम बुखारी जो
سے سمرقند کے دروازے تک آئے لیکن سمرقند میں داخل ہونے کی اسے اجازت نہ دی جائے, کہا جائے کہ آپ کو داخل کرنے میں علماء اختلاف کرتے ہیں, آج آپ بخاری پڑھتے ہیں, بخاری کا درس دیتے ہیں, بخاری بیان کرتے ہیں. سوچئے تو صحیح, وہ امام بخاری اتنا بڑا محدث, اتنا عظیم محدث, جس کی لکھی ہوئی کتاب کو پڑھنا سعادت, پڑھ کر دعا مانگنا عبادت سمجھا جاتا ہے, اس امام بخاری کو جلا وطن کیا گیا, اس امام بخاری کو اپنے گھر سے نکالا گیا, اس امام بخاری کو سمرقند میں داخل نہیں ہونے دیا گیا, حتیٰ کہ خرطنگ کے مقام پر امام بخاری جان جانے آفری کے سپرد کر چھوٹے, انہی کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے محمود الحسن دیوبندی بیماری کی حالت میں جب اس دنیا سے رخصت ہوا, رخصت بھی ایسی حالت میں ہوتے ہیں, یاسین پڑھی جا رہی ہے اور وہ سنتا جا رہے, جب آخری آیت پر پہنچے تو محمود الحسن دیوبندی دائیں کروٹ لے کر اللہ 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 کہہ کر تین مرتبہ لب سے اللہ ادا کرتے ہوئے اپنے خالق حقیقی سے جا لیتے, اسی راہ پر چلتے ہوئے, اسی نقشے قدم پر چلتے ہوئے, امام عظیمت کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے جہاں سے گزر جائیں گے لیکن باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا جائے گا, اور ہر مقام سے یہ کہہ کر گزر جائیں گے فنا فندہ کی تہ میں بقا کا راز مصبر ہے, جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. سبحان اللہ.